सबसे पहले ये लड़की अपने चश्मे के अंदर एक छोटा सा पुतला गिरा देती है। ये नजारा कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कोई स्विमिंग कर रहा हो। इसके बाद ये लड़का इस प्याज को काट कर इसके अंदर सरसों का पौधा लगा देता है और कुछ दिन बाद आप लोग देख सकते हो ये सरसों का रंग प्याज के कलर जैसा हो गया है। लेकिन लास्ट वाला तो आपको ऊपर से नीचे तक हिलाकर रख देगा। लेकिन वो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीज रखी जाए, एक तरफ पानी और दूसरी तरफ नशीले पदार्थ, तो आप किसको चुनो? पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे, काम सिर्फ वही करेगा जो पानी को पसंद करता है। कोई शराब पीने वाला बेवड़ा नहीं। कृपया बेवड़े इस वीडियो से दूरी बनाए रखें। लास्ट में ये लड़की इस शीशे के ऊपर कुछ इस प्रकार खड़ी हो जाती है और कुछ फोटो खिंचवा लेती है। ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे कोई हवा में उड़ रहा है।